चीन में प्लम्बर बनने से पहले हर किसी को ये टेस्ट पास करना पड़ता है। दरअसल इस टेस्ट में दीवार में बने सुराख से बहते हुए पानी को रोकना पड़ता है। इसके लिए प्लम्बर को सफेद सीमेंट के साथ वाटरप्रूफ लिक्विड दिया जाता है और फिर इसका पेस्ट बनाकर सुराख पर चिपकाना होता है ताकि पानी रुक सके। वैसे देखने में तो ये काम आसान लगता है, लेकिन असल में यही 99% लोग फेल हो जाते हैं, क्योंकि अगर पेस्ट ज्यादा गाढ़ा या पतला हो गया तो सुराख सील नहीं होगा। लेकिन सिर्फ पेस्ट बनाना ही सबसे बड़ी महारत नहीं होती, बल्कि परफेक्ट टाइमिंग और पानी का प्रेशर भी मैटर करता है।